देखो कैसी भारी हो रही है मेरी मेरी सहेली जो है कमला वनु कहे कि तूने सोकर बोला की के रोबो तो घणो आयो मोको पण कान तक रो 3-4 दिन हो गए मोको सोई न पारी में 2 मिनट को नेक आंख लगे तो गोली इनकी आवाज सुनाई दे मोको। ऐसा लग रहा है कि वर्ल्ड वॉर 2 चल रहा है, मेरी खाट वही के बीच में लगा दी है। मेरी मौसी को छोड़ो, पबजी खेले पबजी, और मेरा ही कमरा में बैठकर खेले। बात और करे अपना स्क्वाड वाला से, या तो सोचनी चाहिए कि कोई को सोनो पर तो दिखे। दिन भर पढ़ाई करूं, काम करूं, थोड़ी बहुत तो नींद जरूरी है, पर ना वही खेलेगा वही।